प्रचंड शब्द थरिला गाँ जबत बाण निष्क्रिय समय भयंकर विस्फोरण होईछि। थरिला घर भांगिला झरका काच। भद्रक ग्रामांचल थाना अंचल में प्रचंड शब्दर प्रभाव देखा मिली। बेआईन बाण जबत कर निष्क्रिय करने कलेज स्थित नदीकूल को आनीथिला पुलिस। सेठरे दुईटी गात खोली बाण को निष्क्रिय करा किंतु बाण विस्फोरण जो प्रचंड शब्द होता। यार प्रभाव एत जोर थिला जे स्थानीय 10टी गाँव में प्रचंड शब्द होता। कलेई टांकुणी बलभद्रपुर कंटापड़ा सहित पाखापाखि गाँव में भूकंप परी घर दुलुकिवा सहित झरका काच स्काएलाइट भांगी जाइथिबा देखा मिली। किछि पत्थर भली सामग्री मध्य आसी घर उपरे पड़िबा सहित निया झुल मध्य लोकंकर घरे पड़िछि। एथिसहित प्रचंड शब्द जोगु किछि लोके असुस्थ होई पड़िथिबा अभियोग होईछि। प्रतिवाद रे ग्रामवासी पुलिस को घेरी घटनास्थल में अतिरिक्त एसपी संबित माझी पहुंची एवं संतोषजनक उत्तर दे पारि नथिले बोली कहिसंती स्थानीय बासिंदा। सेबडे भद्रक अतिरिक्त एसपी कहिसंती जे भद्रक रे बाण विस्फोरण में 3 जनकर मृत्यु पर जबत बाण को निष्क्रिय करा जाइछि। समस्त प्रकार नियम पालन सहित तहसिल द्वारा निर्धारित स्थान में मजिस्ट्रेट और अग्निशम बाहिनी उपस्थित रे ए बाण को निष्क्रिय करा जाइछि। सेबडे बिना सूचना तथा सचेतनता जनबसती अंचल पाखरे एभली बाण निष्क्रिय करबा केते दूर यथार्थ ताकू नहीं उठी प्रश्न। जे पुराना बजार थानार आईआईसी प्लस आमर आरआई एम उपतर हेटी बाण कौटू आनिक निष्क्रिय कराउछन जोटा कि से विषय आमर पंचायत तरफ मत कौन जना जाए नहीं कि सरपंच जना जाए नहीं। मुझे जहाँ बुझिली आमर थाना अधिकारी कि एम क्या जना जाए ना। एवं ये गोटे अति दुखर विषय एवं भयभीत अवस्था आज पर्यंत भी ग्रामवासी मैंने अच्छा आमर जो कलई बलभद्रपुर अणसरपुर टांकुणी 3 खंड गाँव लोक विशेष क्षति होती। मुझे खबर पाइली टांकुणी ग्राम जड़े महिला अचेत अवस्था था से मेडिकल जाइला। बर्तमान प्राय अधिकांश लोकंर ए प्रकार भयभीत अच्छा आम गाँव 2-3टी घर कबाट झरका भांगी नष्ट हो असुविधा घर सब दुलगिला आम घर सब दुलगिला झरका सब काच सब भांगी झड़ी पड़ी आते बड़ बम सब आसिक माटीर पड़ी सब धरिक रखी सब देखे क्षति तो है इंदिरा आवास घर पाइचु से खुंट सब छाड़ी ता फाटिक सब घरे आम पाखरे एमती सब पड़ी जो पत्थर सब देखनु से पत्थर सब फुटिक सब घरे छात पर सब पड़ी आम पाखरे भी पड़ा केवल आम टे जस्ट फुटवा गोटे हो गनु आम उपरे पड़नी यदि सहीटा आम जब टी एपट सेपट आम पाखर के पड़ा जब ऊपर पड़ता एक्जिक्यूटिव मैजिस्ट्रेट तो आडिशनल तहसीलदार प्रेजेंट थे जो जगह को स्थान को चिन्हट कराला जोटा कि जनबसती तार दूर हम से स्थान ही से जो तार बाण जो निष्क्रिय प्रक्रिया जोटा कहते ग्रामवासी मान पूर्व सूचना नाला से विषय में आम निश्चित रूप ध्यान देवु। पूर्व आगू जो कौन कार्य हुए से सब विषय पर ध्यान दिया। भद्रक अजय पंडा आम सहित ए बाबद अधिक सूचना आलोचना पे लाइव जोड़ी होती। अजय से ही प्रश्न जे बिना सूचना देकी जनबसती अंचल में बाण को निष्क्रिय करने केते दूर ठीक ए कार्य केमती करा जायछि काहार नेतृत्व में करा जायछि एवं एहा द्वारा अनेक क्षयक्षति होइछि लोकंकर घर द्वारा भांगी आज जदि बड़ अघटन होता एथि किए दायी होइथान्ते। देखो प्रथम तो कहवा जिते ग्रामवासी अभियोग आसी पुलिस अतिरिक्त एसपी प्रतिक्रिया रखिंट प्रतिक्रिया कहवा कथा अनुजाई जे समस्त प्रकार एसओपी पालन करा जदि एसओपी कहवा जो तहसिल अधीन जो अधिकारी रही से गोटे जगह चिन्हट करेंगे और से जगह जो हो नदी कूल हो अनेक सारा गछ थी गात खोल जो बाण गुड़ी जो रही जो जेकोसी सामग्री ज्वलनशील सामग्री जो निष्क्रिय करा सी जगह मजिस्ट्रेट उपस्थित रही जो जिला प्रशासन अधिकारी माने रही सहित अग्निशम बाहिनी रही। किंतु वर्तमान प्रश्न उठुची जे जेते बेले निष्क्रिय करागला तो जेते विस्फोरण शब्द शुभिला अनेक लोक भयभीत होते कहवा कथा जे आमको कौन शब्द एमती शुभिला एत जोर शब्द शुभिला जो गोटे भूमिकंप भली अनुभूति है लोकों मन निश्चित भाव में ग्रामांचल जो भय जो जागृत है किसी लोक दौड़ा दौड़ी आरंभ कले। स्थानीय सरपंच कहते सी बसी सी शुणिले भयंकर विस्फोरण जो है शब्द कुआड़ आसूँ तेणुक स्थानीय लोक अवगत करागला ना कौन पाई किंतु जदि कहवा जो सीधा सड़क नहेले भी परोक्ष अतिरिक्त एसपी कहते ये विषय परवर्ती समय या पर ध्यान दिज्व किंतु समस्त नियम पालन होती। तेज आम कलई पंचायत जड़े स्थानीय बासिंदा अच्छा आम सीधा सड़क प्रतिक्रिया नवा
गतकाली घटना केतेबेले कोउ समय रहला आ मुख्य यदि कहबा निश्चय। जेतेबेले घटना फेरिबा घटना आपनको पाखक ए प्रतिक्रिया निश्चित भाव परवर्ती पर्यायर आमे नेबु दर्शक को देखाइबु। धन्यवाद वर्तमान पई आपनको तमाम सूचना पई।